हेलो दोस्तों, आप सबको नमस्कार। दोस्तों, मेरे पास ये कड़कनाथ के बर्ड हैं जो मैंने 28 जून को ख़रीदे थे। एक दिन का था उस टाइम ये चूजा, और आज है 9 अक्टूबर। तो आज ये तकरीबन 3.5 महीने के आसपास हो चुके हैं, और अब मैं इनको सेल करने की सोच रहा हूँ, जो बहुत ही कम रेट में सेल कर दूंगा मैं इनको, अगर कोई लेने वाला हुआ तो अगर किसी को कड़कनाथ के चिक्स बर्ड चाहिए तो मेरे को संपर्क कर सकता है। मेरा नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और मैं रोहतक हरियाणा से हूँ। आपको किसी भाई को अगर कड़कनाथ के बर्ड चाहिए तो मेरे से संपर्क कर सकता है। रोहतक से हूँ मैं, और डिलीवरी में नहीं करूँगा, आपको खुद ले जाने पड़ेंगे। तो मेरे पास ये टोटल 65 कड़कनाथ के बर्ड हैं, जो लगभग 1 से 1.5 महीने में मुर्गी अंडा देना शुरू कर देगी। तो आपको मैं एक बार ये वीडियो ढंग से इसकी दिखा देता हूँ, मेरे कड़कनाथ बर्ड की। तो आप देख सकते हो इनका रख रखाव। मैं यहाँ पे एक 22x10 का मैंने एक इनका फार्म बनाया हुआ है, जिसमें मैं लगभग 200 बर्ड तक रख सकता हूँ, जिसमें इतनी कैपेसिटी तो है। आप इनको देख सकते हो बर्ड को, जिनकी ग्रोथ ठीक ठाक है। लगभग 1 किलो का मुर्गा है, और 800 ग्राम तक के आसपास की मुर्गी है। मैंने वेट नहीं किया इनका, वैसे अप्रोक्स बता रहा हूँ आप सबको। तो आप देख सकते हो ये चीज़ें। हाँ, इनको मैं इनका प्राइस भी बता देता हूँ आपको। इनको मैं कर दूँगा सेल 400 पर बर्ड के हिसाब से। अगर कोई भाई लेने का इच्छुक है तो ले सकता है। हाँ, एक 2 बर्ड मैं दूंगा नहीं, मिनिमम 10 बर्ड तो कम से कम लेने पड़ेंगे किसी भी एक भाई को। और कोई सारे लेना चाहिए तो इससे बढ़िया बात ही नहीं है, सारे ले सकता है। ठीक है, मैं इनका आपको रिव्यू दिखा देता हूँ एक बार। थैंक्स आप सभी का वीडियो देखने के लिए। और मेरे पास एक जर्मन शेफर्ड का डॉग भी है, वो भी आपको दिखा देता हूँ, जो इनकी रखवाली करता है। टाइगर इधर आ। ठीक है दोस्तों।